इस वक्त की बड़ी खबर मध्य प्रदेश से, जहां पर मोहन यादव सरकार बनते ही ताबड़तोड़ एक्शन शुरू हो चुका है। बीजेपी कार्यकर्ता का हाथ काटने वाले पर कार्रवाई हुई है। आरोपी फारूक राइन उर्फ मिन्नी के घर पर बुलडोजर चला है। बीजेपी के देवेंद्र ठाकुर की हथेली काटने का आरोप है। भोपाल की जनता कॉलोनी में आरोपी का घर है और ये तस्वीर आप देखिए किस तरीके से वहां पर बुलडोजर चला है। ये तस्वीरें यानी यूपी से जिस सिलसिले की शुरुआत, अवैध स्ट्रक्चर पर बुलडोजर, आरोपियों को, अपराधियों को बख्शना नहीं है और उन पर हर संभव कार्रवाई। तो ये